नमस्कार, स्वागत है आप सभी का हमारे इस खास प्रोग्राम में। मैं हूं आपके साथ सुनील चौहान। कहते जहां तक रवि नहीं पहुंचे वहां कवि पहुंचे हैं, और होली का मौका है, और होली के मौके पर अगर कवि हो तो कुछ कहना ही क्या होता है। आज वीर रस, श्रृंगार रस और हास रस को हम आपके सामने परोएंगे, परोसेंगे आपको ऐसे, और दिखाएंगे इन कवियों के माध्यम से कि होली में किस तरह का वात्सल्य हम सब के बीच में आना चाहिए। वसंत में वो सारे रंग हमारे बीच में आएंगे जो हमारे लिए खुशियाँ अपार लेकर आते हैं, और इन सारे रंगों को बहुत ही गहरा करने के लिए हमारे साथ जाने माने कवि हैं जो कि अपनी कविताओं के माध्यम से, अपने मुखारविंद से आपको ऐसे सजाएंगे जो कि आपके जीवन में सतरंगी दुनिया को बना देंगे। आपका हम बता दें, परिचय कराना चाहते हैं। सबसे पहले हमारे साथ हैं चतुर्वेदी जी, महेंद्र चतुर्वेदी जी, और हमारे साथ हैं तुरंत जी, हमारे साथ हैं शकुन जी, और हमारे साथ हैं व्यस्त जी। बहुत बहुत स्वागत है आप सभी मेहमानों का हमारे इस खास कार्यक्रम में। जैसा पता होगा कि देश में बहुरंगी संस्कृतियां हैं और हर संस्कृति कुछ कहती है। त्यौहार आते जाते हैं, हम लोगों के नाना प्रकार के त्यौहार हमारे देश में हैं, लेकिन देश में कहीं ना कहीं त्यौहारों के बीच की कुछ एक नई पहचान होती है। महेंद्र जी, होली का पर्व हम सब के बीच में है, और होली का पर्व आते आते कहते हैं कि लोग साल भर से इंतज़ार करते हैं। जो वात्सल्य आप लोगों की कविताओं में झलकता है, दर्शाता है, उसको आप कैसे पिरोना चाहते हैं? और ये बहुत ही सुहावना मौका है क्योंकि वसंत भी है, सारी हरियाली है, हर जगह फूल खिले हुए हैं, तो आपकी कविताएं इस होली को कैसे पिरोती हैं? आप सभी को होली की बहुत बहुत शुभकामनाएँ, हार्दिक वंदन, अभिनंदन, और मैं कहूँ कि होली मिलन का त्यौहार है, प्रेम, बंधुत्व और भ्रातृत्व का त्यौहार है, तो मैं इसे ऐसे कहना चाहूँगा। मिलन के गीत हम गाएं, चलो फिर आज होली में, गमों के बीच मुस्काएं, चलो फिर आज होली में, गले मिलकर गिले सिकवे करेंगे दूर उनसे हम, जो रूठे हैं मना लाएं, चलो फिर आज होली में, जो रूठे हैं मना लाएं, चलो फिर आज होली में। और निश्चित रूप से ये मोहब्बतों का त्यौहार है, होली सतरंगा त्यौहार है, रंग रंगीला त्यौहार है, तब मैं कहना चाहता हूँ, मोहब्बत के सफर में लोग अक्सर हार जाते हैं, मोहब्बत के सफर में लोग अक्सर हार जाते हैं, बहारों की तमन्ना में वो अक्सर खार पाते हैं, इबादत है खुदा की ये है पावन धार गंगा की, जो ऐसा सोच कर उतरे वो बाजी मार लाते हैं, जो ऐसा सोच कर उतरे बुबा जी मार लाते हैं। और साहब, इसी प्रेम प्रीत और भ्रातृत्व के इस त्यौहार पर देखेगा मेरा एक और मुक्तक, प्यार के नाम, मोहब्बत के नाम, अपनेपन के नाम। जो तुमने गुनगुनाया था मैं वो दिलकश तराना हूँ, जो चुपके से सुनाया था मैं वो किस्सा पुराना हूँ, मुझे आवाज देकर देख लो मैं लौट आऊँगा, युगों से आज तक मैं तो तुम्हारा ही दीवाना हूँ, युगों से आज तक मैं तो तुम्हारा ही दीवाना हूँ। और साहब, ये रूठने मनाने का खेल चलता ही रहता है, घरों में हम देखते हैं, वो चाहे बहन भाई का हो, प्रेमी प्रेमिका का हो, माता पिता का हो, जो भी हो, तब मैं कहीं एक मुक्तक देना चाहता हूँ आज के इस पावन पर्व पे, देखेगा कि जरा सी बात पर कोई किसी से रूठ जाता है, मनाने में मगर देखो पसीना छूट जाता है, संभल करके कदम रखना मोहब्बत के दरीबे में, बड़ा नाजुक है ये दिल एक पल में टूट जाता है, बड़ा नाजुक है ये दिल एक पल में टूट जाता है। बिल्कुल महेंद्र जी, आपकी कविताएं इतनी प्यारी हैं कि जो दर्शक हमारे आपका रसपान कर रहे होंगे कविताओं के माध्यम से, वो अपने आप को रोक नहीं पा रहे होंगे, और जो दिल टूटे होंगे इस होली पर वो ज़रूर जुड़ेंगे। तुरंत जी, मोहब्बत का यहाँ पर बखान हुआ,
और महेंद्र जी ने जिस तरह से अपनी कविताओं के माध्यम से उन लोगों को जगाया जो लोग रूठे हैं, इन्होंने धूप छांव की बात कही, रूठने मनाने की बात कही, आप इसको किस तरह से देखते हैं? मैं देखता हूँ इस तरह से कि होली अगर होली है तो इसको किस तरह से खेला जाए जी, कि एक दो तीन नहीं चार से खेलो होली। वाह वाह। एक दो तीन नहीं चार से खेलो होली, और दिल में दिलदार, दिल में हो प्यार तो दिलदार से खेलो। क्या बात है, क्या बात है। दिल में हो प्यार तो दिलदार से खेलो होली, और ध्यान रखिए कि कोई दोस्त रूठ जाए ना, ध्यान रखिए कि कोई यार रूठ जाए ना, जिससे भी खेलो बहुत प्यार से खेलो होली, जिससे भी खेलो बहुत प्यार से खेलो होली। और खेलो कैसे खेलो ये और बताता हूँ आपको, कि कंजूसी मत करना प्यारे, अपने रंग बरसाने में, और ऐसे रंग बरसाना जैसे रंग बरसे बरसाने। क्या बात है, क्या बात। कंजूरी मत कंजूसी मत करना प्यारे, अपने रंग बरसाने में, और ऐसे रंग बरसाना जैसे रंग बरसे बरसाने में, के गोरे गोरे गालन गुलाल रंग लाल लाल मल मल गाल लाल लाल कर डाली। क्या बात है, काले काले बालन में हरो पीलो रंग डाल, हरे पीले लाल काले बाल कर डालिए, और अंग अंग भंग की तरंग सी उमंग उठे, अंग अंग भंग की तरंग सी उमंग उठे, पीर पोर पोर ऐसे हाल कर डालिए, और आने वाले साल होली आए नहीं आए, जो कमाल करना है इसी साल कर डालिए। क्या बात है, ऐसा रंग लगाना प्यारे, ऐसा रंग लगाना प्यारे, छूटे नहीं छुटाने में, और ऐसे रस बरसाना जैसे रस बरसे बरसाने में। बहुत सुंदर तुरंत जी, आपका तो कहना ही क्या, बहुत ही सुंदर तरीके से आपने इसका बखान किया कि होली को हमको कैसे मनाना चाहिए। लेकिन अगर होली की बात हो रही हो तो जीजा साली की होली की बात ना हो तो ऐसा नहीं हो सकता, भाभी देवर की होली की बात ना हो ऐसा नहीं हो सकता। अगर भाभी देवर और जीजा साली की होली को हम देखना चाहें तो आपके माध्यम से हम कैसे देखना चाहते हैं? बिन सिंगार, बिन सिंगार सुहाग अधूरा लगता है। वाह। बिन सिंगार सुहाग अधूरा लगता है, और कोयल बिन बाग अधूरा लगता है, और खेलो होली चाहे लोग हजारों से, पर भावी बिन फाग अधूरा लगता है, क्या बात। पर भावी बिन फाग अधूरा लगता है। बहुत खूब, बिल्कुल बहुत खूब आप कह रहे हैं। लेकिन अगर भाभी को रंग लगाएं तो देवर के मन में किस तरह के विचार रहते हैं, और भाभी जब देवर के रंग लगाएं तो किस तरह से विचार विमर्श होते हैं? देखिए, भाभी और देवर की होली ही होली होती है, बाकी तो सब ऐसे ही होती है। जीजा साली की होली और भैया भाभी की और भाभी देवर की होली जी, तो होरी को रंग देख के मन में उठे उमंग, होरी को रंग देख के मन में उठे उमंग, और कहूँ गुलाल उड़े कहूँ रंग बिरंगी रंग, रंग बिरंगे रंग रंगीले नर और नारी, और रंग रंग के रंग भरे मारे पिचकारी। क्या बात। कहे तुरंत अब तुम हूँ अपनो रंग जमाओ, और रंग रंगीले लोगन के रंग में रंग जाओ, के घट में डारो भंग, घट में डारो भंग और पिचकारी में रंग, और नई नवेली भावियां ले लो अपने संग। घट में डारो भंग और पिचकारी में रंग, और नई नवेली भावियां ले लो अपने संग, ले लो अपने संग रंग कैसो हु डारो, हरो गुलाबी लाल और या हो कारो, कहे तुरंत
यदि सुननी हो भावी सो गारी दो हाथन से दाब देव कसके पिचकारी। क्या बात है बहुत शुक्रिया तुरंत जी आपका। हमारे साथ शकुन जी भी हैं। शकुन जी, कहा जाता है कि रंगों का हमारे जीवन में विशेष महत्व है, और रंगों का इस पावन त्यौहार पर अगर हम लोग रंग एक दूसरे को लगाते हैं तो बहुत ही पुराने गिले शिकवे हम लोग भूल जाते हैं। रंग रे जा भैया, रंग रे जा भैया, चूनर दोबारा आला कर दे। रंग रे जा भैया, रंग रे जा भैया, चूनर दोबारा आला कर दे। रंग रे जा भैया, नानी नानी बूंद की डाल, नानी नानी बूंद की डाल की नारा काला कर दे। रंग रे जा भैया, चूनर दोबारा आला कर दे। रंग रे जा भैया, हो रंग रे जवा, रंग रे जा, रंग रे जा भैया, चूनर दोबारा आला कर दे। रंग क्या बात है, क्या बात है, बहुत सुंदर। कोटि जतन कर बुनी रे चुनरिया, कोटि जतन कर बुनी रे चुनरिया, तार तार जोड़ मोरी बीती रे उमरिया, तार तार जोड़ मोरी बीती रे उमरिया, टाक टाक मोती मन का, टाक टाक मोती मन का सितारा जाला कर दे। रंग रे जा भैया, चूनर दोबारा आला कर दे। रंग रे जा भैया, हो रंग रे जवा, हो रंग रे जा, हो रंग रे जा भैया, चूनर दोबारा आला कर दे। रंग रे जा भैया, के धानी रंग धरती करके डाल पीली बूंदिया, धानी रंग धरती करके डाल पीली बूंदिया, लाल रंग लहरिया करके डाल नील चंदिया, पिया मन भाऊ ऐसी, पिया मन भाऊ ऐसी, प्रीतम पियारा लाल कर दे। रंग रे जा भैया, चूनर दोबारा आला कर दे। रंग रे जा भैया, हो रंग रे जा भैया, चूनर दोबारा आला कर दे। रंग रे जा भैया, सज के दुल्हनिया जब मैं पी घर जाऊंगी, बन के दुल्हनिया जब मैं पी घर जाऊंगी, गुन तोर पीसे मैं जी भर गाऊंगी, गीत बन के दुल्हनिया जब मैं पी घर जाऊंगी, सज के दुल्हनिया जब मैं पी घर जाऊंगी, गुन तोर पीसे मैं जी भर गाऊंगी, पिया मान भाऊ ऐसी, पिया मान भाऊ ऐसी, प्रीतम पियारा लाल कर दे। रंग रे जा, हो रंग रे जा भैया, चूनर दोबारा आला कर दे। रंग रे जा भैया। बिल्कुल शकुन जी, आपने अपनी इस गाने के माध्यम से हमारे उन तमाम दर्शकों के दिन में वो चमक ला दी है, रंगों को इतना गहरा कर दिया है जिसके लिए मेरे पास शब्द नहीं है। अगर शब्दकोश में मैं शब्द ढूंढना चाहूं तो वो नहीं मिल पाता है। बहुत बहुत सुंदर गीत आपने गाया। व्यस्त जी, आप तो काफ़ी लोगों के बीच में जाते रहते हैं और आपने होली के तमाम फंक्शंस भी किए हैं, इस बार की होली पर आप क्या करना चाहते हैं और हमारे जो दर्शक आपको देख रहे हैं उनके लिए सुंदर सी नगमे आपके माध्यम से? बंधुओं, ये पावन दीपावली, पावन होली का अवसर है। भाई सुनहरीलाल तुरंत जी ने होली के
गीत और होली के संबंध में अपने भाव व्यक्त करते हुए आनंद भर दिया है। उन्हीं की परंपरा को आगे बढ़ाते हुए मैं एक होली के संबंध में होली पढ़ना चाहता हूँ। के लेके हाथों में सतरंग ये आई होली दीवानी, लेके हाथों में सतरंग ये आई होली दीवानी, मिल रहे सभी गले से गले, मिल रहे सभी गले से गले, आ रहे गलबैया हो चले, देखने में लगते सब भले, देखने में लगते सब भले, दिखा में भांति भांति के रूप, दिखा में भांति भांति के रूप, छटा अति दिखे मस्तानी होरी खेल हो, लेके हाथों में सतरंग ये आई होली दीवानी, के बजाता आए कोई चंग, के बजाता आए कोई चंग, चढ़ाई लोटा भर कर भंग, चढ़ाई लोटा भर कर भंग, दीखते आज सभी बदरंग, बजा में जोर जोर ढप ढोल, बजा में दो बजा में जोर जोर ढप ढोल, न जाने क्या मन में ठानी, लेके हाथों में सतरंग ये आई होली दीवानी। और देखें गांवों में मैं देखता हूँ कैसे कैसे रूप से, और शहरों में भी कैसे कैसे रूप में होली मनती है। क्या कोई शिव का रूप बनाए, कोई शिव का रूप बनाए, कान बन कोई रास रचाए, कहीं टोली रसियों की गाए, कहीं टोली रसियों की गाए, दृश्य देखन में परम अनूप, दृश्य देखन में परम अनूप, लहरती चुनरिया धानी, लहरती चुनरिया धानी, लेके हाथों में सतरंग ये आई होली दीवानी। और देखिए बालक बल्कि नौजवान क्या करते हैं, किशोरी मारे किलकारी, किशोरी मारे किलकारी, रंग की छोड़े पिचकारी, किशोरी मारे किलकारी, रंग की छोड़े पिचकारी, भूल कर मत देना गारी, भूल कर मत देना गारी, न करना कोई कुटिल व्यवहार, चतुर्वेदी जी न करना कोई कुटिल व्यवहार, पड़ेगी मार बहुत खानी, लेके हाथों में सतरंग ये आई होली दीवानी। हो रहे, और ये नौजवानों का ही नहीं है, बालक भी और वृद्ध भी नवजौवन में झूमते हैं आज के दिन। क्या हो रहे बाल वृद्ध सब मस्त, हो रहे बाल वृद्ध सब मस्त, आज मर्यादाएं सब अस्त, हो रहे बाल वृद्ध सब मस्त, आज मर्यादाएं सब ध्वस्त, बधाई देता दिल से व्यस्त, बधाई देता दिल से व्यस्त, बहा में मधुर प्रेम की गंग, बहा में मधुर प्रेम की गंग, भुला में भूले अनजानी, भुला में भूले अनजानी, लेके हाथों में सतरंग ये आई होली दीवानी, के लेके हाथों में सतरंग ये आई होली दीवानी। बहुत बहुत बढ़िया व्यस्त जी, बहुत सुंदर तरीके से आपने ये बताया कि होली कितनी मस्त है, और जब हम लोग होली खेलते हैं तो मर्यादाएं भी कहीं ना कहीं कई बार हम लोगों की लुप्त होती भी दिखाई देती हैं। महेंद्र जी, देखा जाए बहुत से नौजवानों का पहला प्यार है, और बहुत से लोगों की नई शादियां हुई हैं, और उनकी पहली होली है, और रूठने मनाने का दौर तो चलता ही रहता है, कभी कुछ रूठने मनाने की बातें भी आ जाती हैं। तो जो लोग नई नई शादी करके अपनी दुल्हनों को घर पे लाए हैं और जिनका पहला प्यार है, वो इस बार होली पर इजहार कैसे करें? होली का त्यौहार और वास्तव में मान मनोहार का त्यौहार है।
रंग बिरंगा त्यौहार है तब मैं कहना चाहता हूँ युवाओं के नाम, सहेजोगे जतन से तो बनेंगे प्यार के किस्से, कभी इनकार के किस्से, कभी कुरार के किस्से। क्या बात है, इनकार वाह वाह। जतन से तो बनेंगे प्यार के किस्से, जो थे इनकार के किस्से, कभी कुरार के किस्से। हमेशा हारने में ही मजा आता रहा, जिनको भुलाए जा नहीं सकते हैं वो मनोहार के किस्से, भुलाए जा नहीं सकते हैं वो मनोहार के किस्से। और चौहान साहब, एक दिन व्यस्त जी ने मुझसे कहा कि यार अच्छा वाला चतुर्वेदी लिखा करता था, ये ओज की कविताएं, आप ये प्रेम के गीत क्यों लिखने लगा? तब मैं ने जो जवाब दिया वो सुन लीजिएगा। मैंने कहा, आदरणीय, आज हम ये देखते हैं कि 18 साल का नवयुवक या एक 20 साल की नवयौवना कहीं प्रेम में विछो का नाम लेकर के फांसी लगा लेती है, आत्महत्या कर लेती है। असल बात यह है कि उन्हें उस प्यार के, मोहब्बत के अर्थ ही मालूम नहीं है। अरे अर्थ तो हमें मालूम है। तब मैंने एक मुक्तक दिया, वो मुक्तक आप देखिएगा। मुझे गीतों में बस तेरी मोहब्बत को सजाना है, कभी छेड़ा था जो तुमने वो एक तारा बजाना है। बिना एहसास के लम्हों को मैं करता बयां कैसे, मगर आधी सदी का पास मेरे अब खजाना है, मगर आधी सदी का पास मेरे अब खजाना है। और मित्रों, एक हास्य का मुक्तक देखिए, इसके बाद एक गीत बसंत ऋतु का। जो खत तुमने लिखे थे सारे बीवी ने जला डाले, वाह वाह, जो खत तुमने लिखे थे, साहब 50+, तब जाकर के मैं अपनी आप बीती कहना चाह रहा हूं। जी जी जी। जो खत तुमने लिखे थे सारे बीवी ने जला डाले, जो खत तुमने लिखे थे सारे बीवी ने जला डाले, तुम्हारी याद पर लेकिन लगा सकते नहीं ताले। ये किस्सा है मोहब्बत का, मिलन है प्रीत का मितवा, ये रिश्ता है मोहब्बत का, मिलन है रूह से मितवा। मैं अपने दिल को समझा लूं, तू अपने दिल को समझा ले, मैं अपने दिल को समझा लूं, तू अपने दिल को समझा ले। और आपने एक बात कही थी जी, नेताओं की होली जी। और साहब, बात तो असल में ये है कि रंग चढ़ता नहीं कोई, कमाल करता है। वाह, कमाल करता है। इस पे कोई रंग नहीं चढ़ता साहब, होली क्या कुछ भी हो। रंग चढ़ता नहीं कोई, कमाल करता है, बिन पिए ही सदन में ये बवाल करता है। बड़ा बछिया का ताऊ है ये आज का नेता, बछिया का ताऊ, बड़ा बछिया का ताऊ है ये आज का नेता, देख कर खुद जिसे गिरगिट मलाल करता है, देख कर खुद जिसे गिरगिट मलाल करता है। और साहब, मौका मिलते ही ये नेता, मौका मिलते ही अपनी जात बदल देता है, कभी हाथी तो कभी हाथ बदल देता है। बड़ा मौका परस्त है ये आज का नेता, मुंह से निकली हुई हर बात बदल देता है। और साहब देखना एक बात, दिल्ली की राजधानी, दिल्ली देश की राजधानी, और हम यहाँ बैठे हुए हैं, तब ये मुक्तक मैं कहता हूँ नेता के नाम। इसे अन्यथा ना ले साहब, स्वागत है, स्वागत। कर जोड़ के खीसे निपोर लेता है, दो कर जोड़ के खीसे निपोर लेता है, और चंदे में ही सब कुछ निचोड़ लेता है। क्या बात है। दो कर जोड़ के खीसे निपोर लेता है, और चंदे में ही सब कुछ निचोड़ लेता है। इसे भाषण की जरूरत भला क्या है बोलो, खास करके ही ये ताली बटोर लेता है। और साहब, ये मोहब्बत का और प्यार
प्रेम प्रीत का त्यौहार है होली, तब मैं एक मुक्तक के साथ एक गीत वसंत ऋतु का रखना चाहता हूँ, देखिएगा। सदा गीतों में मोहब्बत की रवानी रखना, दिलों में प्रीत लब पे रीत सुहानी रखना, रूह से रूह का रिश्ता ही अमर होता है, बस ये एहसास और आँखों में पानी रखना। तब ये गीत देखिएगा साहब बसंत ऋतु का। कि झूम कर जो आ गया बसंत है, पतझड़ों के बस अंत हो गए, गुनगुना रही है महकती पवन, भंवरे जैसे आज संत हो गए, झूम कर जो आ गया बसंत है, कि आज धरा ने किए जैसे सोल है श्रृंगार, बोर देख बार बार बोर आ गई बहार, रूप देख सरसों का सभी दंग हो गए, डाल डाल पात पात मोर पंख हो गए, मस्तियों का आदि है न अंत है, सुख सुर्ख सारे पंत हो गए, ताजगी का उड़ रहा गुलाल है, रोशनी में जागते से सो गए, झूम कर जो आ गया बसंत है, कि बासंती वसन धार गोरी खेल रही फाग, श्याम बन राधिका को ये बसंत आयो है, वासंती वसन धार गोरी खेल रही फाग, श्याम बन राधिका को ये बसंत आयो है, तन पे बसंत और मन में बसंत आज, कोयल की कुहक में बसंत ही समायो है, धन्य ऋतु राज ये बसंत है, धन्य ऋतु राज ये बसंत है, लाल अधर भी गुलाब हो गए, चटकने लगी है मन की कोंपलें, अंग अंग जो पराग हो गए, झूम कर जो आ गया बसंत है, पतझड़ों के बस अंत हो गए। धन्यवाद। बिल्कुल महेंद्र जी, आपने अपनी कविताओं के माध्यम से बसंत ऋतु का बखान किया, बताया कि बसंत में क्या होता है कि हमारी पृथ्वी का पूरा शोला श्रृंगार होता है, और कहीं ना कहीं आपने नेताओं पर भी खूब रंग डाला और बताया कि आज का नेता कैसा है। तुरंत जी, अभी देखा जा रहा है कि बहुत से लोग पैसा लेकर विदेश भाग रहे हैं, और नेता हमारा है बड़ी बड़ी बातें करता है कि उनको लगता है कि हमारे देश का पैसा देश में ही है, तो आप इस पर किस तरह से प्रकाश डालना चाहते हैं? देखिए साहब, पैसा लेने वाले पैसा देने वाले दोनों चोर चोर मोसे भाई, क्या बात है। एक ने दिया एक लेके आ गया, अब पैसा जो है कहाँ से आएगा, वो हमारी जेब में से खींचा जाएगा। तो मैं तो उस पैसे वाले से कह रहा हूँ कि मोदी तेरे पीछे भाग के आ रहे हैं और तेरा पैसा निकाल के ले जाएंगे, और मोदी जी जब जाएंगे तो छोटे वाले मोदी को पकड़ेंगे जरूर, कहीं ना कहीं हाथ जरूर आएगा। मैंने उसको कहा कि एक छोटा मोदी सारा पैसा ले गया, क्या बात है, छोटा मोदी सारा पैसा ले गया, जाते जाते बाबा जी का ठुल्लू दे गया, एक छोटा मोदी सारा पैसा ले गया, जाते जाते बाबा जी का ठुल्लू दे गया, और कौन छोटा मोदी तेरा पैसा ले गया, कैसे कैसे बाबा जी का ठुल्लू दे गया, मेरे छोटे मोदिया की यही है निशानी, काला काला दिल है ना आँखों में है पानी, मेरे छोटे मोदिया की यही है निशानी, काला काला दिल है ना आँखों में है पानी,
और डूब मरने को पानी चुल्लू दे गया, जाते जाते बाबा जी का ठुल्लू दे गया, एक छोटा मोदी सारा पैसा ले गया, जाते जाते बाबा जी का ठुल्लू दे गया। और ईडी वाले कहे कैसे उसको बुलाएं, ईडी वाले बोले कैसे उसको बुलाएं, बैंक कहते हैं उसे कैसे हम भुलाएं। और मोर ले गया, और मोर ले गया वो सारे उल्लू दे गया, जाते जाते बाबा जी का ठुल्लू दे गया, एक छोटा मोदी सारा पैसा ले गया, जाते जाते बाबा जी का ठुल्लू दे गया। और कुछ भी बचा नहीं है पीएनबी बैंक में, कुछ भी बचा नहीं है पीएनबी बैंक में, आंसू ही भरे हैं खारे लॉकरों के टैंक में, आंसू खींचने को सारा टुल्लू दे गया, बाबा जी का जाते जाते टुल्लू दे गया, एक छोटा मोदी तेरा पैसा ले गया, जाते जाते बाबा जी का टुल्लू दे गया। ये तो छोटा वाला पैसे ले गया, एक एक और गया इससे पहले, उसका नाम ही ये था कि माल लिया, माल ला, माल लिया और ले गया तारा माल। अब बैंक खड़े खड़े उसको बुला रहे हैं, लौट के आ, लौट के आ, लौट के आ, आ जा रे विजय माल्या, तुझे हम बैंक बुलाते हैं, आ जाओ विजय माल्या, तुझे बैंक बुलाते हैं, सुने सुने खजाने भी, सुने सुने खजाने भी, तुझे विद थैंक बुलाते हैं। बिल्कुल तुरंत जी, बहुत ही सुंदर तरीके से आप बता रहे हैं। लेकिन होली तो हम लोग मना ही रहे हैं, लेकिन जिस तरह से देखा जाता है कि नेताओं के भी मौसम आते हैं, वो देखते हैं कि ये मौसम बीजेपी का है, चलो इसमें होली मना लेते हैं, ये मौसम अब कांग्रेस पार्टी का है, इसमें मौसम हम मना लेते हैं, मन करता है तो कहते हैं चलो आप में भी थोड़ा रंग लगा लेते हैं। तो ये नेताओं का आना जाना है, जो 30 साल तक इस पार्टी में रहा उसमें पहुँच गया, कुछ लोग इसमें आ गए, ये क्या है, किस नज़र से आप देखते हैं? देखिए, नेता जो है जहाँ लाभ दिखता है वहाँ जाता है, लाभ जहाँ है वहाँ नेता है, जहाँ लाभ नहीं है वहाँ कुछ भी नहीं है। नेता तो ऐसा होता है कि बस जिसको जहाँ मिल गया वहीं भाग गया, जहाँ चाय मिल रही हो तो चाय में चला जाता है, और पकौड़े मिल रहे हो तो पकौड़े में चला जाता है। क्या बात है, क्या बात। तो एक नेता कह रहे थे चाय बनी रखी थी, और दूसरे से कह रहे थे कि पकौड़े लाओ, कि बहुत स्वाद के तुमने पकौड़े तले थे, मगर लाते लाते बहुत देर कर ली, बहुत स्वाद के तुमने पकौड़े तले थे, मगर लाते लाते बहुत देर कर ली, कई डिग्रियां ली बहुत दिन बिताए, मगर ये पकौड़े कहीं भी न खाए, हमें भी पकौड़ों की जरूरत थी लेकिन बताते बताते बहुत देर कर ली, बताते बताते बहुत देर कर ली। बिल्कुल शकुन जी, जिस तरह से तुरंत जी बात कर रहे हैं और बता रहे हैं कि देश में राजनीति हमारी किस तरह से हो रही है, और बहुत से लोग हमारा पैसा लेकर दूसरे देश में जा रहे हैं, और हमारी जो देश के तमाम विभाग हैं उनको लाने की पूरी कोशिश कर रहे हैं, आपके नज़रिए से हमारे देश में अभी जो चल रहा है वो आप किस तरह से देखते हैं? मेरा तो कहना ये है, सब अपने अपने उसमें हैं,
मैं क्या कहता हूँ, बुरा ना मानो, होली है। क्या बात, क्या बात है। दिल करता है अब मेरा, दिल करता है अब मेरा, कर बात अकेले में, अकेले में। वाह, ये होता रहता है, झगड़ा होता रहता है, नेता बदलते रहते हैं, नोटबंदी होती है, क्या काम में लगे रहो। जी करता है, दिल करता है अब मेरा, कर बात अकेले में, क्या जी करता है अब मेरा, कर बात अकेले में। दिन रात भड़कते हैं, जज्बात दिन रात भड़कते हैं, जज्बात अकेले में, कि दिन रात भड़कते हैं, जज्बात अकेले में। शेर अजत वो चाहूँगा कि मैं कैसे भुला दूंगा उस वक्त के आलम को, जिस वक्त दिया तुमने आघात अकेले में, आघात अकेले, जिस वक्त दिया तुमने आघात अकेले में, के दिल करता है अब मेरा, कर बात अकेले में। दिन रात भड़कते हैं, जज्बात अकेले में। तब जाऊंगा कि जाना है चले जाओ, पर ये तो बता जाओ, कि जाना है चले जाओ, पर ये तो बता जाओ, गुजरेगी भला कैसे ये रात अकेले में, गुजरेगी भला कैसे ये रात अकेले में, क्या दिल करता है अब मेरा, कर बात अकेले में, के दिन रात भड़कते हैं, जज्बात अकेले में, के घनघोर घटाए हैं, फागुन का महीना है, फागुन का महीना है, के घनघोर घटाए हैं, फागुन का महीना है, कांटे से नहीं कटती बरसात अकेले में, कांटे से नहीं कटती बरसात अकेले में, के दिल करता है अब मेरा, कर बात अकेले में। दिन रात भड़कते हैं, जज्बात अकेले में। मख्तर से कि यादों के झरोखों से देखे है दुल्हन कोई, कि यादों के झरोखे से देखे है दुल्हन कोई, निकलेगी शकुन कैसे, निकलेगी शकुन कैसे बारात अकेले में, निकलेगी शकुन कैसे बारात अकेले में, के दिल करता है अब मेरा,
कर बात अकेले में, कि दिन रात भड़कते हैं जज्बात अकेले। बहुत सुंदर तरीके से शकुन जी आपने बताया। व्यस्त जी, मैं आपसे भी थोड़ा सा विचार लेना चाहूँगा कि होली का पावन मौका हम सब के बीच में है और हम लोग एक दूसरे को रंग लगाते हैं, लेकिन बहुत से लोगों के मन में बहुत से गिले शिकवे होते हैं, तो इस पावन त्यौहार पर हम सब लोगों को भूलकर होली का आनंद लेना चाहिए और हम लोगों को प्यार से होली खेलनी चाहिए। आप क्या कहना चाहते हैं बंधुओं? सुनहरी लाल तुरंत ने जो आग लगाई है उसकी ओर आगे बढ़ते हुए मैं एक रचना आपके सामने प्रस्तुत करूंगा होली के संदर्भ में, कि जय जय भारत वर्ष हो, कि जय जय भारत वर्ष हो, जय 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 हिंद, जय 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 हिंदुस्तान, प्यारे भारत वर्ष के नेता बड़े महान, होली खेल रहे हैं नेता, के होली खेल रहे हैं नेता, कैसी आज देश के संग, आज देश के संग बैंगनी काले पीले रंग, होली खेल रहे हैं नेता, कैसी आज देश के संग। वैसे तो है डेमोक्रेसी हुई लोक की ऐसी तैसी, और देश देश दशा तो जैसी तैसी, देख देश को संतरा, के देख देश को संतरा, सारो रस ले पीव और छिलका तक छोड़े नहीं, पक्की कर ले नीम, क्या पक्की कर ले नीम, देश की जनता सारी तंग, होरी खेल रहे हैं नेता, कैसी आज देश के संग। के बाहर उजले भीतर कारे, के भीत बाहर उजले भीतर काले, घोटालों पर नित घोटाले, फिर भी इनके ठाठ निराले, करके नित नव वायदे, के करके नित नव वायदे, ले कुर्सी हथियार और लोकसभा के शोर में, कोई न कुछ सुन पाए, क्या कोई न कुछ सुन पाए, हुई है राजनीति बदरंग, होरी खेल रहे हैं नेता, कैसी आज देश के संग। क्या भोली जनता को भरमा के, के भोरी जनता को बह भरमा के, कोई लोकसभा में जाके कुर्सी राज्यसभा में पाके, जनता से ले बे वोट फुर, के जनता से ले बे वोट फिर, कबहू न पूछे हाल, और कुर्सी पाकर तुरंत ये होते माला माल, के होते माला माल, खाए के कूदे मस्त मलंग, होरी खेल रहे हैं नेता, कैसी आज देश के संग। और अंतिम बंद देखिए, आपका आशीर्वाद और आपका स्वागत करते हुए, व्यस्त और सच्चाई बताते हुए, आज देश की और दिल्ली की क्या हालत है, मैं उसकी तरफ इशारा करना चाहूंगा कि व्यस्त संतप्त राजधानी, व्यस्त संतप्त राजधानी, देख कर ये खींचा तानी, व्यस्त संतप्त राजधानी, देख कर ये खींचा तानी, दुखी हैं आज सभी प्राणी, दुखी हैं आज सभी प्राणी, कैसे लूटे देश को, क्या कैसे लूटे देश को, बन कर चतुर सुजान, इनके छल और छद्म की भनक पड़े नहीं कान, इनके छल और छद्म की भनक पड़े नहीं कान, के भनक पड़े नहीं कान, ये भनक पड़े
भनक पड़े नहीं कान, पल में छिड़वा देते जंग होरी, खेल रहे हैं नेता कैसी आज देश के संग होरी, खेल रहे हैं नेता कैसी आज देश के संग। बहुत ही सुंदर तरीके से व्यस्त जी आपने अपनी भावनाओं को हम सब के बीच में पिरोया, और मैं सभी का शुक्रगुजार हूं कि आप लोगों ने अपना अमूल्य समय निकाला और हमको दिया, और इस पावन त्यौहार पर अपने मुखारविंद से जो आपने अनुपम छटा बिखेरी उसमें अतिशोक्ति भी थी, उपमा भी थी, और अनुप्रास अलंकार भी उसमें बहुत अच्छे से दिखाई दिया। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी मेहमानों का जो आप हमारे इस मंच पर आए और होली की चमक को और गहरा किया। तो दर्शकों, आपने देखा इन कवियों के माध्यम से देश की उस दशा के बारे में जिक्र किया गया जो देश के बहुत से ज्वलंत मुद्दे हैं, साथ ही साथ ही बताया गया कि हमारे देश में होली की महत्वता क्या है, और ख़ासकर उन लोगों को भी बताया गया कि जो लोग रूठे हुए हैं वो लोग होली मनाएं, क्योंकि होली का त्यौहार साल में एक बार आता है, और त्यौहार की महत्वता के बारे में भी इन कवियों ने बताया। हम चाहेंगे कि आप लोग भी होली का त्यौहार बहुत ही हर्षोल्लास के साथ मनाएं, जिससे आपके जीवन में अपार खुशियों के रंग बरसें और इंद्रधनुष से आपकी दुनिया हो। और फिलहाल हमारे इस खास प्रोग्राम में इतना ही, बाकी खबरों के लिए आप बने रहिए हमारे साथ, तब तक के लिए नमस्कार।